अरे ये चुलबुली के बच्चे कितने भूखे हैं। राहुल जल्दी करो और चुलबुली को अंदर लेकर आओ। शीला, मैं तो चुलबुली को दाना खिलाने ले गया था ताकि वो ज्यादा दूध दे सके। राहुल मुझे बहुत भूख लगी है, मैं भी थोड़ा सा दूध पी लेती हूँ। अरे शीला, ये क्या कर रही हो? तुमने तो खुद ही चुलबुली का दूध पीना शुरू कर दिया। राहुल देखो, इसने इतना ज्यादा दूध पी लिया कि खुद ही मोटी हो गई। अरे शीला, हटो यहाँ से। मैं इस जड़ी बूटी से दवाई बनाऊंगा ताकि चुलबुली का दूध और बढ़ सके। शीला, ये क्या कर रही हो? राहुल, मैं इस इंजेक्शन से चुलबुली का दूध निकाल रही हूँ ताकि इससे चाय बना सकूँ। मुझे इन छोटे बच्चों को नहलाना है। पास में एक पानी से भरा गड्ढा है, मैं इसे एक स्विमिंग पूल बनाऊंगा। ये छोटे छोटे बच्चे इसमें खुद ही तैर कर नहाएंगे। राहुल, मैं भी मदद करने आ गई। शीला, इसमें कितनी सुंदर मछलियाँ हैं। चुलबुली के बच्चों को नहलाने में मजा आएगा। अरे ये पानी बहुत गंदा हो गया है, इस पानी से चुलबुली के बच्चे बीमार पड़ जाएंगे। मुझे इसे साफ करके अच्छा सा स्विमिंग पूल बनाना होगा। अब मैं इस बाल्टी से गड्ढे का सारा गंदा पानी बाहर निकाल दूंगा। अरे शीला, ये बड़ी मछली हाथ में ही नहीं आ रही, मैं इसे पकड़ कर ही रहूंगा। अरे शीला देखो, मैंने कितनी बड़ी मछली पकड़ ली। अरे ये शीला कहाँ गई? ठीक है, इसके आने से पहले मैं स्विमिंग पूल तैयार कर लेता हूँ, लेकिन इससे पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्रों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। तो दोस्तों, आखिरकार हमारी चुलबुली के छोटे छोटे बच्चों के लिए सुंदर सा स्विमिंग पूल तैयार। अरे वाह राहुल, तुमने तो कमाल कर दिया। देखो, तीनों पिक्की एक साथ तैर रहे हैं।